जैसी हो। माँ तेरे चरणों के आगे हर मजहब का मस्तक झुक जाता है। तेरी एक दुआ के आगे पीड़ा का सागर तक रुक जाता है। माँ तुम गीता के पुनीत श्लोकों के गान के जैसी हो। माँ तुम हम सबके चारों पावन धाम के जैसी हो। माँ तुम हम सबके चारों पावन धाम के जैसी हो। और चार पंक्तियां नारी शक्ति को समर्पित करता हूँ जो यहाँ पर विराजमान है। मैं कहने की कोशिश करता हूँ, आए दिन जब कोई घटना घटती है तो हम लोग कहते हैं कि चूड़ियां पहन लो। भाई साहब, चूड़ियां कभी भी कमजोरी की निशानी नहीं होती। आकाश भाई बिल्कुल कहने की कोशिश करता हूँ, और अगर आपके मन को छू जाए तो आप अपने हाथ खुले रखिएगा कि नारियों के तन का श्रृंगार है ये चूड़ियां। बजने लगे तो वीणा की झंकार है ये चूड़ियां। और टुकड़ा समझ के न तौहीन करो तुम, अपनी पे जो आ जाए तो तलवार है ये चूड़ियां। अपनी पे जो आ जाए तो तलवार है ये चूड़ियां। और मैं उन वीरांगनाओं को प्रणाम करता हूं जिन्होंने अपनी मांग के सिंदूर से तिरंगे झंडे में केसरिया रंग भर दिया। श्रृंगार की बात हो रही थी, मेरा भाई श्रृंगार की बातें कर रहा था। ऐसा नहीं है कि मुझे श्रृंगार लिखना नहीं आता। मुझे आपसे केवल 10 मिनट चाहिए। 2 मुश्किल काम होते हैं, एक कविता सुनना, एक कविता पढ़ना। एक मुश्किल काम मैं करता हूँ, एक मुश्किल काम आप करिए। और मैं आपसे 10 मिनट लेता हूँ। मेरा दावा है कि मैं वो 10 मिनट आपको 20 मिनट में बदल करके दूंगा। जहां तक आपकी तालियों का शोर रहेगा मेरी कविता चलेगी। और एक बार आप अपने लिए, अपने साहस के लिए तालियां बजाएं, तब मैं कहने की कोशिश करता हूँ। श्रृंगार की बात हो रही थी, तब मैंने कहने की कोशिश की है कि लिखने को तो मैं भी लिख दूं प्रेम भरी बातों पर। लिखने को तो मैं भी लिख दूं प्रेम भरी बातों पर। पल पल करवट लेती व्याकुल होती रातों पर। लिखने को तो चूड़ी बिंदी कंगन की खनखन लिख दूं। घर आंगन में शोर मचाती पायल की छमछम लिख दूं। लिखने को तो लैला मजनू रांझा हीर लिखूं। किसी कोच का वध होने पर आंखों का मैं नीर लिखूं। सुबह अवध की और मथुरा की मैं शाम लिखूं। बच्चन की मधुशाला के हंसते गाते जाम लिखूं। लेकिन भारत माता जब चुपके चुपके सौ सौ आंसू रोती है, कलम मेरी हो व्याकुल शब्दों में अंगारों को बोती है। इसीलिए मेरे गीतों में मुन्नी शीला के बंद नहीं होंगे। अदरों को अदरों पर रखने वाले मेरे छंद नहीं होंगे। ना किसी के जय घोष लिखूं, ना किसी के मन को भाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाग के गाता हूँ। गीत वाग के गाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाग के गाता हूँ। आओ तुमको वीरों की बलिदानी कथा सुनाते हैं। आओ तुमको वीरों की बलिदानी कथा सुनाते हैं। भारत माँ के लालों का कौटिक शौर्य गान हम गाते हैं। भड़क रहा था जिसके मन में आजादी का शोला था। गोरों के हर चावक पर जो वंदे मातरम बोला था। सीना चौड़ा जिसका ललाट भी चमकीला था। भारत माँ का बेटा शेखर तनमन से जोशीला था। अरे अग्नि शिखर था, आग बरसती थी उसकी बोली में। लिए मृत्यु को फिरता था अपनी पासंती झोली में। जीते जी अंगारों को फूल समझने वाला था। खुद को भारत माँ के चरणों की धूल समझने वाला था। इस पर कोई जादू था या था कोई टोना, जिसने मृत्यु को समझा हरदम एक खिलौना। अरे जीते जी गोरे ना छुपाए जिसकी परछाई को। 100 बार नमन है ऐसी तरुणाई को। शेखर जब भी तुमको पढ़ता हूँ साहस से भर जाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाग के गाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाग के गाता हूँ। और 4 पंक्तियां समर्पित करता हूँ। जब 21 साल की 23 साल की उम्र में बच्चे फांसी के फंदे पर प्रेम मोहब्बत में लटक करके जान दे देते हैं, तब हमको ये बात याद होनी चाहिए कि उसी 23 साल की उम्र में 3 देशभक्तों ने हंसते हंसते फांसी के फंदे को चूम लिया था। तब कहने की कोशिश करता हूँ कि जिन लोगों ने हंसते हंसते फांसी के फंदे को चूमा था, जिनका अंतस इंकलाब के जयकारों पर झूमा था। अरे काल चक्र के सम्मुख जिसने मृत्यु से आंख लड़ाई थी, जिसके आगे हरदम गोरों ने मुंह की खाई थी। आजादी के हवन कुंड में जिसने अपना मस्तक झोंक दिया। अंग्रेजों के दिनकर को जिसने मध्यांचल में रोक दिया। सागर की लहरों का संयम जिसके आगे डोला था। आजादी की खातिर जिसने रंगा बसंती चोला था। ऐसे वीर शहीदों के आगे मैं नतमस्तक हो जाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाग के गाता हूँ।
चंबल का भागी कविता सही जा रही है और कविता सुनी भी जा रही है, इसके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। बहुत प्यारी कविता यार, बहुत अच्छा। लेकिन मित्रों, पीड़ा तब होती है इस मन में जब दिल्ली जैसे विश्वविद्यालय में खड़े होकर के कुछ लोग देश विरोधी नारे लगाते हैं। तब मैं चार पंकज बिंद की पावन धरा से वीर प्रसूता धरती से कहने की कोशिश करता हूं, और अगर आपको लगे कि आपके भिंड के इस बेटे ने सही जवाब दिया है तो दोनों हाथ खोलना। आकाश भाई, कहने की कोशिश करता हूं, कौन लोग हैं जो देश के टुकड़े करने की बात करते हैं कि जिन लोगों के ओठों पर केवल देश विरोधी नारे हो, जिन लोगों ने भारत मां को दिए घाव कई सारे हो, जो अफजल की फांसी पर शर्मिंदा होकर बैठे हो, अपने आकाओं के बलबूते पर जो बैठे हो, जिनकी हरकत से शर्म कहीं शर्मिंदा हो जाती हो, जिनके मुंह से हरदम गद्दारी की बू आती हो, ऐसे गद्दारों की अब चाल नहीं चलने देंगे। करे खोखला भारत को वो चाल नहीं चलने देंगे जो जहर घोल रहे हैं भारत की पावन पुनीत माटी में। अरे भूसा भर दो खान में, इनकी गोली मारो छाती में। मुझसे नजर मिलाओ, मैं तुमको दर्पण दिखलाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाक्य गाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाक्य गाता हूँ। मैं चंबल का बागी बेटा गीत वाक्य गाता हूँ। और शायद वो लोग ये भूल रहे हैं कि हम क्या हैं। मैं चार पंक्तियों में उनको समर्पित करता हूँ और उनको बताने की कोशिश करता हूँ कि हम क्या हैं। हम अर्जुन के वंशज हैं, हम महाकाल कहलाते हैं। हम अर्जुन के वंशज हैं, हम महाकाल कहलाते हैं। हम एक घूंट में सातों सागर भी पी जाते हैं। ले हाथों में बंसी शेषनाग के फन पर नचने वाले हैं। एड़ी के बल से उसको पल भर में नचने वाले हैं। हम हैं दधीच के अनुगामी जो अस्थि से वज्र बनाते हैं। हम हैं नचकेता जो बिना डरे यम से भी भिड़ जाते हैं। हम रघुकुल नायक मर्यादा सिखलाने वाले हैं। हम गुरु गोविंद चिड़ियों संग बाग लगाने वाले हैं। हम महावीर से बलशाली शिव शंकर से अविनाशी हैं। और जिन पर दुनिया गर्व करे हम ऐसे भारतवासी हैं। जिन पर दुनिया गर्व करे हम ऐसे भारतवासी हैं। और क्या है हम चंबल के बागी बेटे मन को चंगा रखते हैं। हम चंबल के बागी बेटे मन को चंगा रखते हैं। मन की एक कटौती में हम पावन गंगा रखते हैं। ले चौड़े सीने तोपों के आगे अड़ जाते हैं। देख के अपना रणकौशल शत्रु भी घबरा जाते हैं। हम मुंह में हाथ डालकर दांत सिंह के गिन लेते हैं। जीवन मृत्यु में से केवल मृत्यु को चुन लेते हैं। हमें चाह नहीं अमृत की, हम विष पीने के अभिलाषी हैं। और जिन पर दुनिया गर्व करे हम ऐसे भारतवासी हैं। जिन पर दुनिया गर्व करे हम ऐसे भारतवासी। और अंतिम चार पंक्तियां पढ़ करके मैं अपनी जगह लेता हूं कि नित्य नूतन स्वप्न सलोने गढ़ लेना। कि नित्य नूतन स्वप्न सलोने गढ़ लेना। कठिन परिश्रम से नए आयामों पर चढ़ लेना। और यदि जम जाए कहीं रक्त तुम्हारी धमनी का तो इतिहास उठाकर इन वीरों की कुर्बानी को पढ़ लेना। इतिहास उठाकर इन वीरों की कुर्बानी को पढ़ लेना। जय चंबल, जय संबल, जय भारत, जय भारत।